बात करते हैं आयुर्वेद योग की। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक संतुलित कर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूंगा क्षयज खांसी के बारे में। इसका कारण क्या है? विषम भोजन, अत्यंत मैथुन, मलमूत्र अधोवेग को रोकना, बहुत चिंता फिक्र करना है। क्षयज खांसी सब धातुओं का क्षय नाश होने इसमें होता है। जठरांग में बिगड़ने से शरीर का वात पित्त कफ का संतुलन बिगड़ जाता है। वात पित्त कफ कुपित हो जाता है, जिससे समस्त धातुओं का क्षय नाश होने लग जाता है। इसके कारण क्या है? लक्षण: शरीर में दाह, जलन, शूल, ज्वर चलता है। रोगी कमजोर हो जाता है। बलगम, बदबूदार, पीला, गंध वाला, हरा एवं लाल रंग का थूकता है आता है। मन व्याकुल, हृदय गिरता सा जान पड़ता है। अपने आप ही गर्मी एवं ठंड की इच्छा होती है। बहुत सा खाने के बावजूद भी बल क्षय कमजोरी होती है। मुंह चिकना एवं प्रसन्न हो जाता है। दांत एवं नेत्र सुंदर हो जाते हैं। अंत में श्वास आदि रोग पैदा हो जाते हैं। इसकी चिकित्सा: क्षय खांसी के लिए आयुर्वेद में अनेक प्रकार की हजारों दिव्य जड़ी बूटियों के योग शास्त्रों में भरे पड़े हैं, जो शरीर की जीवनीय शक्ति प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं, जिससे शरीर में जो क्षय हो रहा है, जो धातुओं का क्षय होता है, वह रुक जाता है। इसके लिए जैसे बासावलेय, द्राक्षासव, रुदंती चूर्ण के साथ अनेक प्रकार की स्वर्ण मोती युक्त रसायनों के योग आयुर्वेद शास्त्र में भरे पड़े हैं, जिनको वैद्य की सलाह से एवं रोगी की प्रकृति के अनुसार चुनकर क्षयज खांसी को ठीक किया जा सकता है। इसलिए किसी भी खांसी की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। जो खांसी शुरू में साधारण दिखाई देती है, बाद में वह बहुत जटिल एवं अनेक रोगों में बदल जाती है। इसके लिए आयुर्वेद की दिव्य जड़ी बूटियों को अपनाकर हम खांसी को ठीक कर सकते हैं। साथ ही अपनी जीवनी शक्ति को बढ़ाकर किसी भी रोग से स्वतः बच सकते हैं, सुखमय जीवन जी सकते हैं।